अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, यू एंड जे व्लॉग्स में मैं हूं आपके साथ उज़ैर आपका। आज हम बनाएंगे माश की दाल। सबसे पहले आपने लहसुन 2 टीस्पून डाल देना है और इसको अच्छे से मिक्स करना है। लहसुन को आपने जलाना नहीं है, इसको इसी तरह इसके अपने कलर में रहने देना है। अब जब आपने लहसुन इसको डाल देना है तो उसके बाद आपने देगी लाल मिर्च, ये बहुत आसानी से मिल जाती है मार्केट से। आप किसी भी स्टोर में जाएं और वहाँ से आप इसको जाके परचेज़ कर सकते हैं। तो अभी इनिशियली हम इसमें 2 से 3 डाल देंगे देगी लाल मिर्चें और इसको मिक्स कर लेंगे इसमें अच्छे से। जलाना नहीं है इसको। अब हम 3 टमाटोज़ जूस में हमने डाल दिए हैं हमने, और इसको अच्छे से मिक्स करना है। टमाटर जो हैं आपके, उसको आपने छोटा छोटा काट लेना है। इसका छिलका उतारने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, आप छिलके समेत इसको करें। अच्छा एक फ़्लेवर आता है, एक अच्छा अरोमा आता है। अच्छे से इसको मिक्स कर लें। टमाटर अपना इसमें पानी छोड़ेगा और उसी पानी में ये गलेगा टमाटर। जब आप टमाटर इसको डाल लेंगे, इसको फ्लेम इसका हाई रख लेना है आपने, और फ्लेम हाई रखने के बाद फिर इसका हम अगला प्रोसेस करेंगे। इतने में ये आप इसको देखें कि ये बन रहा है। अब हमने इसमें 2 टीस्पून अदरक डाल दिया है और इसको हम अब मिक्स कर रहे हैं। अदरक ये आपको जो उसमें नज़र आ रहा है, एक्चुअली ये मैंने फ्रीज़ कर लिया था और फ्रीज़ करने के बाद इसको मैं ये कर रहा हूँ। अब इसमें आपने हरी मिर्च 3 अदद डाल देनी हैं, जो कि फाइनली चॉप्ड होंगी, और इसको अच्छे से आप मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें सबसे पहले नमक डालेंगे। नमक आपने 1.5 चम्मच डालना है, जो कि टीस्पून होगा, और वैसे आप अपने टेस्ट के मुताबिक भी बिल्कुल इसमें डाल सकते हैं नमक। कोई आपके टेस्ट बर्ड्स पे डिपेंड करता है। तो आप इसमें जो है वो नमक 1.5 चम्मच आपने डाल दिया है। अब हम इसमें हल्दी डालेंगे, और हल्दी आपने डाल देनी है 2 टीस्पून ही डाल सकते हैं हमने, क्योंकि 1 टीस्पून अभी डाला है, 1 टीस्पून हम एंड पे डालेंगे दोबारा से, ताकि टेस्ट अच्छा है। अब हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च, जो कि हम 2 टीस्पून डालेंगे, ताकि इसका ज़रा टेस्ट है वो अच्छा हो। दाल फीकी फीकी नहीं होनी चाहिए, थोड़ी सी स्पाइसी होनी चाहिए। अब हम इसमें डालेंगे धनिया पाउडर। फ्रेश खुद से कर लें तो ज़्यादा अच्छा है, इसको चॉप कर लें और फिर उसके बाद इसमें डालें। 2 टीस्पून हमने इसमें धनिया पाउडर डाल दिया। अब हम इसमें डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च। कश्मीरी लाल मिर्च जो है वो तीखी नहीं होती, वो कलर के लिए हम डालते हैं, ताकि कलर अच्छा आ जाए खाने में। तो इसमें कोई आर्टिफिशियल कलर्स नहीं होते, ये मिर्च का अपना कलर होता है और इसका एक अच्छा सा अरोमा आता है। और हम इसमें 1 टीस्पून जो है वो ज़ाफ़रानी गरम मसाला डाल देंगे। तो ये डालने के बाद इसको अच्छे से अब हम मिक्स कर लेंगे। मिक्स इसको अच्छे से करना है ताकि मसाले सही से मिक्स हो जाएं आपके सारे के सारे।
इसमें 1 गिलास पानी डाल देंगे और इसको फिर दोबारा से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर हमने एक चीज़ का ध्यान रखना है कि आंच इसकी ज़्यादा तेज़ ना हो। इस मेथड में मीडियम फ्लेम होना चाहिए। अब हमने यहाँ पे 2 कप दाल माश डाल दी है। दाल माश को आपने एक चीज़ सी पहले कर लेनी है, दाल माश को पहले पानी में इसको भिगो देना है फॉर हाफ एन आवर, और उसके बाद आपने इसको कुकर में प्रेशर दे देना है। प्रेशर इसको ज़्यादा नहीं देना, हार्डली आपने 2 से 3 मिनट का प्रेशर देना है इसको, और फिर आपने इसको निकाल देना। अच्छा, अब इसमें एक मेरे से जो मिस्टेक हुई थी वो ये हुई थी कि मैंने इसका पानी जो है वो गिरा दिया था। पानी दाल का गिराना नहीं होता, वो मुझसे गिर गया था, लेकिन उसका मैंने तोड़ निकाल दिया है। उसमें कोई इससे फ़र्क नहीं पड़ता। ऐसे दाल का पानी आ जाता ज़्यादा तो और अच्छा हो जाता। वो अपने पानी फेंकना नहीं होता, थोड़ा सा ही हमें वैसे चाहिए होता है, वो 1 आध कप चाहिए होता है, तो वो ही हम उसको थोड़ा सा गलाने के लिए, हम मज़ीद गलाने के लिए इसको उसमें वो पानी डाल देते हैं। तो अभी हमने इसमें जो है वो दाल डाल दी और अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब आप लोगों ने एक काम साथ में कर लेना है कि जो प्याज हैं वो एक प्याज को अच्छा सा छोटा छोटा चॉप करके और इसको गोल्डन फ्राई कर लेना है। जलाने नहीं हैं, लाइट गोल्डन होने चाहिए, ये इस बात का आप ध्यान रखिएगा। वो आप साथ में कर लें क्योंकि अभी उसका प्रोसेस आ जाएगा और अब हम वो उसमें जो प्याज हैं वो हम इसमें डाल देंगे कुछ टाइम बाद, आप देखेंगे तो। हम चिकन क्यूब इसमें डालने लगे हैं अभी, और चिकन क्यूब हम इसलिए डाल रहे हैं ताकि बच्चे जो हैं वो शौक़ से खाएं खाना। चिकन क्यूब से ये होता है कि अच्छा टेस्ट आ जाता है, एक चिकन फ्लेवर आता है जिसमें ये है कि बहुत अच्छे से बच्चे शौक़ से खाते हैं, बड़े भी शौक़ से खाते हैं। दाल का ऐसे उसमें ज़्यादा फ्लेवर भी नहीं दबना नहीं चाहिए, तो कोशिश करें कि चिकन क्यूब आधी से थोड़ा सा कम डाल दें। और अब इसमें हमने जो प्याज है जो फ्राई हमने किया था वो हम इसमें डाल दिया है। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। प्याज का एक ख़ास किस्म का अरोमा आता है जो कि खाने में बहुत अच्छा महसूस होता है, तो हमने इसलिए प्याज भी इसमें डाल दिया। किसी को अगर एलर्जी होती है प्याज से तो बेशक ना भी डाले, तो उसके टेस्ट पर ऐसा कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। यहाँ पर हमने जो आपको पहले बताया था कि जो रेड लाल देगी मिर्च जो है वो हमने रख ली थी, तो यहाँ पे हम 3 से 4 अदरक जो है वो डाल देंगे। अच्छा, ये जो देगी मिर्च मैं डाल रहा हूँ ये माइल्ड है, ज़्यादा स्पाइसी नहीं है। ये आपकी जो सालन है उसको ज़्यादा स्पाइसी नहीं करेगा। हम ज़्यादा स्पाइसी खाते हैं तो इसलिए हम थोड़ा सा इसमें करें, लेकिन दाल बनने के बाद बिल्कुल भी ज़्यादा स्पाइसी नहीं थी, बहुत आसानी से खाई जा रही थी, कोई इसमें कुछ ज़्यादा एक्स्ट्रा स्पाइसी नहीं थी। तो कोशिश करें कि जिस तरह रेसिपी में मैंने जितनी क्वांटिटी डाली है आप भी उतनी ही डालें। इसको आप 10 मिनट्स के लिए कवर करके मीडियम फ्लेम पे रख देंगे ताकि अच्छे से ये बन जाए। 10 मिनट बाद अब इसको हम खोल के देखेंगे कि इसमें क्या क्या हुआ है। आप इसमें देखेंगे तो इसमें ना तेल थोड़ा सा, इसका ऑयल जो है वो ऊपर आ गया होगा। अब हमने ना पानी थोड़ा सा डाल देना है इसमें ताकि इसमें थोड़ा सा ग्रेवी टाइप की इसकी रहे। दाल बिल्कुल भी सूखी नहीं होनी चाहिए, थोड़ी सी उसमें जो है वो आपको नज़र आ जाएगा अभी आगे जाके। अभी हमने इसमें पानी तो डाल दिया अपने। अच्छा, आपने ये देख लेना है कि पानी अपनी हिसाब से डालना है, ज़्यादा इसको बिल्कुल ही वो नहीं कर देना। आपको नज़र आ रहा होगा पहले थोड़ा सा डाला है पानी, यानी कि ये मेरे ख्याल में आधा गिलास बन जाता है पानी। मैंने तो खैर बोतल से डाल दिया है, लेकिन ये है कि आप इसको अच्छे से भी देखिए होगा कि किस तरह का लुक किस तरह की आनी चाहिए दाल की।
देखें अभी ऊपर ऑयल जो है वो ऊपर आ गया है। अब इसको अच्छे से मैंने बिठा दिया है और हम इसको इसी स्टेज में हम डाल देंगे 1 टीस्पून हल्दी पाउडर, ताकि इसका कलर भी अच्छा सा आ जाए येलो और टेस्ट भी अच्छा है। जो हल्दी पाउडर होता है वो वैसे भी आपके सेहत के लिए भी अच्छा होता है और इसके बहुत सारे फ़वाइद हैं। तो यहाँ पे मैंने ये डाल दिया। अब इसको हमने 15 मिनट्स के लिए कवर करके रख दिया है। 15 मिनट्स बाद अब आप देखेंगे कि हमने इसके लिए तड़का तैयार कर लिया है। तड़के में देखिए लाल मिर्चें हैं, ये दूध वाली मिल जाती है मार्केट से, ऑयल है, ज़ीरा, उसके अलावा ज़ीरा है, कड़ी पत्ता है। इसको करके तो जलाना भी नहीं है इसको ज़्यादा, और इसको हल्का सा बटर में कर लें तो ज़्यादा अच्छा होगा। घी में, देसी घी में भी कर सकते हैं, इसको तड़का बना सकते हैं। बनाने के बाद आपके लिए ये डिश रेडी होती है। इसको आप अच्छी सी चपाती के साथ खाएँ और ज़रूर हमारा चैनल सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन भी। थैंक यू सो मच।